Welcome to Strength of Materials, Simple Stress and Strain. So in this video, we will be seeing related to one of the elastic constant, that is bulk modulus. Bulk modulus, what is the bulk modulus? When a body is subjected to a mutually perpendicular like and unlike or equal direct stresses, the ratio of direct stress to the corresponding volumetric strain is found to be a constant for a given material. When the deformation is within a limit, this ratio is known as bulk modulus and usually is denoted by a symbol of capital K. So this body, when we are able to see, so direct stresses are acting which are perpendicular to each other, and whatever the stress is acting and whatever the corresponding volume change will be taking place, so that volumetric strain we are going to take. So we know volumetric strain is delta, change in volume upon original volume. So direct stress divided by that ratio gives us the value of bulk modulus. So bulk modulus is given by K is equals to stress divided by volumetric strain, or we can say it as, or isko aise bhi bata sakte hain, K is equals to direct stress upon volumetric strain. So how is this possible? Means when we are considering the body in the action of a loads, that time some part of the body is going to have the deformation. So when a direct stress is acting, the deformation takes. So when this deformation takes, that time we can say, tab kya hoga ki iske andar jo volume rehta hai wo kam ho jayega. Jab volume kam ho jata hai ya volume mein changes aa jate hain, wo volume hum चेंज इन वॉल्यूम डिवाइडेड बाय ओरिजिनल वॉल्यूम करने से हमको वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन मिलता है. इसके हिसाब से हमको बल्क मॉडुलस फाइंड आउट करने का मौका मिल जाता है. सो दिस इज द वे हाउ वी आर एबल टू फाइंड आउट द बल्क मॉडुलस. गोइंग टू द रिलेशनशिप बिटवीन यंग्स मॉडुलस एंड टर्म्स ऑफ बल्क मॉडुलस. सो वी आर टेकिंग यंग्स मॉडुलस कैपिटल ई इन टर्म्स ऑफ कैपिटल के. सो हाउ इज दैट पर्टिकुलरली एबल टू गेट. सो इसको हम कैसे ले सकते हैं ई और के को रिलेशनशिप में. सो कंसीडर अ क्यूब ऑफ ऑल द थ्री सिंबल्स सच एज दिस क्यूब. सो ए बी सी डी ई ई एफ जी एच व्हिच इज सब्जेक्टेड टू थ्री म्यूचुअली परपेंडिकुलर टेंजाइल स्ट्रेसेस ऑफ इक्वल इंटेंसिटी. सो दिस इज द स्ट्रेस. सो ये है स्ट्रेस जो एक्ट हो रहा है और ये छह साइड से परपेंडिकुलर है. सारे छह के छह साइड से परपेंडिकुलर है. सो हमें एक एक साइड बता सकता हूं मैं. ए बी सी डी इज वन साइड, ई एफ जी एच इज अनदर साइड, ए बी एफ ई इज वन साइड, ए डी एच ई इज वन साइड, बी एफ जी सी इज अनदर साइड. सो दिस इज द फाइव साइड्स एंड डी एच जी सी इज द सिक्स्थ साइड, द बॉटम साइड. So this way there are six faces and six types of sides are there for a particular cube. Now how we can take this in terms of Young's modulus to the bulk modulus. Let length be the length of a cube, L be the length of delta L is equals to change in the length of the cube, and E is equals to Young's modulus of material of the cube. Then we can say stress is tensile stress acting on the face, and mu is equals to Poisson's ratio which is acting on a, which is the particular value of the particular material, we can say. So lateral stress strain upon longitudinal strain, we can say this as the Poisson's ratio. Then the volume, original volume is what? V is equals to all the side, it is length of the cube only, no, length. All the sides we are taking length of the cube only, we are not changing anything. So L into L into L, that is L cube is the original volume. Now comes, let us consider the strain of one of the sides. Let us consider the strain of the one of the sides under the action of three mutually perpendicular stresses. We are not considering stress, we are considering the strain. Yahan pe stress nahi lena hai, strain lena hai. Stress act ho raha hai. Stress act hone se स्ट्रेन क्या हो रहा है, स्ट्रेन को कंसिडर करना है. ठीक है, स्ट्रेन ऑफ ए बी. सो स्ट्रेन ऑफ ए बी, सो दिस पर्टिकुलर पार्ट इफ वी कंसिडर. ओके,
ये वाला फेस ए बी सी डी, इसको हम लोग अगर बाहर खींच रहे हैं तो स्ट्रेन होगा, ठीक है। ड्यू टू स्ट्रेसेस ऑन द फेसेस, स्ट्रेन ऑन ए बी ड्यू टू स्ट्रेसेस ऑन द फेसेस, ए ई एच डी बी एफ जी सी। सो स्ट्रेन ऑन ए बी, सो इसके ऊपर स्ट्रेन होने के लिए ये वाला फेस बाहर जा रहा है और ये वाला फेस बाहर जा रहा है, ठीक है। तो देर इज अ स्ट्रेसेस ऑन दिस फेसेस बी एफ जी सी एंड ए ई एच डी, दिस स्ट्रेन इज टेंजाइल एंड इज इक्वल टू सिग्मा स्ट्रेस डिवाइडेड बाय ई, ओके। देन सेम पार्ट वी विल टेक सेकेंड, स्ट्रेन ऑफ ए बी ड्यू टू द स्ट्रेसेस ऑन द फेसेस। अब फिर से ए बी में स्ट्रेन आ रहा है, पर कौन से स्ट्रेसेस के ऊपर, कौन से फेसेस के ऊपर, ए ई एफ बी ये वाला ऊपर जा रहा है, डी एच जी सी ये वाला नीचे जा रहा है, तब इसके अंदर क्या चेंज आ रहा है, तब क्या चेंज आ रहा है, देखो ये इधर जा रहा है ये इधर जा रहा है, तो दिस वॉज अ टेंजाइल स्ट्रेस पुल, अब ये उस तरफ जा रहा है इस तरफ जा रहा है, तो ये ऐसे रिड्यूस होगा, सो दिस पार्ट विल गेट रिड्यूस इन टर्म्स ऑफ हॉरिजॉन्टल, सो इट इज इन रिडक्शन। सो वॉट वी विल टेक, लैटरल स्ट्रेन एंड इज इक्वल्स टू, दिस इज अ कॉम्प्रेसिव लैटरल स्ट्रेन एंड इज इक्वल्स टू माइनस म्यू इन टू स्ट्रेस अपॉन ई, माइनस म्यू इन टू स्ट्रेस अपॉन ई। सो दिस इज द पार्ट ऑफ स्ट्रेन इन ए बी वेन दिस फेस इज मूविंग, मीन्स दिस पर्टिकुलर फेस इज अंडर अ स्ट्रेस, ये दोनों ऊपर वाला और नीचे वाला, पहले तो हमने लेफ्ट वाला ले लिया और राइट वाला ले लिया, तब ये लंबा हो रहा था तो पॉजिटिव में आ गया, अब ये ऊपर वाला और नीचे जा रहा है तो ये कॉम्प्रेशन में आ रहा है, इसको हमको कंसिडर करके लेना है, ठीक है। रिलेशनशिप बिटवीन यंग्स मॉडुलस इन टर्म्स ऑफ बक्स मॉडुलस वही सेम है। अब स्ट्रेन ऑफ ए बी, अभी स्ट्रेन ऑफ ए बी, ठीक है, स्ट्रेसेस ऑन द फेसेस ऑफ ए बी सी डी, सो ये बाहर आ रहा है और ये पीछे जा रहा है, ये आगे आ रहा है ये पीछे जा रहा है, तब क्या हो गया, तभी भी ये दबेगा, तभी भी ये दबेगा ना, लंबा नहीं होगा, दब जाएगा, क्योंकि ये वाला फेस लंबा बाहर आ रहा है, ये वाला फेस लंबा बाहर आ रहा है। सो दिस कॉम्प्रेसिव लैटरल स्ट्रेन इज इक्वल्स टू माइनस म्यू इन टू स्ट्रेस इन टू स्ट्रेस डिवाइडेड बाई कैपिटल ई, ओके। अब हैंस द टोटल स्ट्रेन ऑफ ए बी इज गिवन बाय, सभी जगह से हमने सिर्फ ए बी का फाइंड आउट किया है, ठीक है, तो वो क्या मिलेगा, चेंज इन लेंथ अपॉन ओरिजिनल लेंथ इज द स्ट्रेन वी कैन से, सो सिग्मा डिवाइडेड बाय ई माइनस म्यू इंटू सिग्मा बाय ई माइनस म्यू इंटू सिग्मा बाय ई। सो ये तीन हमको स्ट्रेन मिले थे तीनों तरफ से, क्योंकि पहले ये हो गया, बाद में ये ऊपर का हो गया, बाद में आगे और ये पीछे का हो गया, सिर्फ ए बी का कंसिडर किया, तो ये ए बी का हो गया, तो ये आएगा क्या, हमको मालूम पड़ता है, देखो सिग्मा बाय ई माइनस म्यू इंटू सिग्मा बाय ई, सिग्मा बाय ई को कॉमन निकालेंगे तो सिग्मा बाय ई कॉमन हो गया, कितने बार सिग्मा बाय ई बाहर निकल गया है, दो बार निकला है, दो बार आ गया, सो वन माइनस, यहाँ पे सिग्मा बाय ई भी बाहर निकल गया, सो वन माइनस टू टाइम्स म्यू करके फर्स्ट इक्वेशन हमारा आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, ओरिजिनल वॉल्यूम इज वॉट, वॉल्यूम इन टू एल क्यूब, सो इट इज, लेट अस कंसिडर सेकेंड इक्वेशन। अब इफ डी एल इज द चेंज इन द लेंथ देन डी वी इज द चेंज इन वॉल्यूम, इतना तो हमें मालूम है कि डी एल लेने से चेंज इन लेंथ होगा, डी वी लेने से चेंज इन वॉल्यूम होगा, डिफ्रेंशिएटिंग द इक्वेशन नंबर टू, इसको डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं वॉल्यूम नंबर को विथ रेस्पेक्ट टू एल, तो डिफ्रेंशिएशन करने से क्या आएगा, थ्री एल स्क्वायर इंटू डी एल, सो डी वी इज इक्वल्स टू थ्री एल स्क्वायर इंटू डी एल इज द थर्ड इक्वेशन वॉट वी आर एबल टू फाइंड आउट। नाउ डिवाइडिंग इक्वेशन थ्री बाय इक्वेशन टू, इस इक्वेशन को हम इस इक्वेशन से डिवाइड करेंगे, क्या होगा, डी वी डिवाइडेड बाय ओरिजिनल वॉल्यूम, थ्री एल स्क्वायर इंटू डी एल डिवाइडेड बाय ओरिजिनल वॉल्यूम एल क्यूब, सो इसमें क्या आ जाएगा, सो हमें मालूम पड़ जाता है एल क्यूब और एल स्क्वायर में से कट जाने के बाद क्या आएगा, थ्री डी एल अपॉन एल इज द चेंज इन वॉल्यूम डिवाइडेड बाय ओरिजिनल वॉल्यूम इज द स्ट्रेन ऑफ द वॉल्यूम इज द वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन ऑफ सेम डायमेंशनड क्यूब, सेम डायमेंशनड क्यूब मीन्स लेंथ ऑफ द सेम इज ऑल द क्यूब साइड्स। नाउ सब्स्टिट्यूटिंग द वैल्यू ऑफ डी एल अपॉन एल,
DL upon L क्या है, इक्वेशन नंबर वन है हमारा, DL upon L सिग्मा बाय E इंटू वन माइनस टू टाइम्स म्यू। ओके, अब क्या होगा, DV upon वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन इज इक्वल्स टू थ्री टाइम्स सिग्मा बाय E इंटू वन माइनस टू टाइम्स म्यू, ये एक इक्वेशन हो जाएगा। नंबर नहीं दिया है पर भी याद रख लो। सो एज वी हैव अ बल्क मॉडुलस गिवन, बल्क मॉडुलस क्या दिया गया है, K इज इक्वल टू स्ट्रेस अपॉन डी वी अपॉन वी, मीन्स स्ट्रेस डिवाइडेड बाय वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन। अब वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन हमने क्या निकाला है, सिग्मा ना, थ्री सिग्मा बाई ई इंटू वन माइनस टू टाइम्स म्यू। अब क्यों ये हमने ले लिया, क्योंकि हमको डी वी का मालूम हो गया है पिछले टाइप पे, तो जब जाएंगे तो ये मालूम पड़ जाएगा, दैट इज थ्री सिग्मा डिवाइड बाई ई इंटू वन माइनस टू टाइम्स म्यू इज द वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन, वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन। ओके, नाउ इफ हम उसको ले लेते हैं और इसको इक्वेट करके ले लेंगे, तब क्या होगा, हमको ये इन टर्म्स ऑफ इसमें मिलेगा, क्या स्ट्रेस स्ट्रेस कैंसिल हो गया इसमें, देखो अभी क्या क्या कैंसिल होगा सही तरीके से देखते हैं। सो इसमें ये स्ट्रेस कैंसिल हो जाएगा, स्ट्रेस कैंसिल हो जाएगा, ई विल बी गोइंग ऑन द अपर साइड एज अ डिनोमिनेटर, सो ई डिवाइड बाई थ्री टाइम्स वन माइनस टू म्यू इज द फर्स्ट इक्वेशन फॉर के बल्क मॉडुलस के लिए। ई अगर हम यंग्स मॉडुलस को लेते हैं तो 3k into 1 minus 2 times mu is the second equation of the particular bulk Young's modulus. So k भी मिल गया हमको bulk modulus in terms of Young's modulus, और Young's modulus भी मिल गया हमको in terms of bulk modulus. Okay? So from equation 2, the equation of Poisson's ratio. अभी Poisson's ratio अगर यहाँ से लेना है तो इस इक्वेशन से, इस इक्वेशन में अगर आपको पॉइजन्स रेशो भी लेना है वो क्या होगा, म्यू इज इक्वल टू थ्री के माइनस ई, थ्री के माइनस ई आ जाएगा डिवाइडेड बाय सिक्स टाइम्स के, क्योंकि टू इस तरफ आके मल्टीपल हो जाएगा, माइनस टू है ना, सो इस तरफ आके मल्टीपल हो जाएगा, सो ये थ्री के को इधर लो, ई को इधर लो, ये इस तरफ चला जाएगा। ठीक है, जब ये इस तरफ चला जाएगा माइनस वन हो जाएगा और ये माइनस टू, इस तरह से होने के बाद ये वाला चेंजेस के टाइम हमको म्यू इज इक्वल्स टू फाइनल इक्वेशन ये एक आएगा कि थ्री के माइनस ई के ई, एंड एक और इक्वेशन हमारा जो मेन इक्वेशन है वो है ई इज इक्वल्स टू थ्री के इंटू ब्रैकेट वन माइनस टू टाइम्स में, और एक और हमारा मेन इक्वेशन है बल्क मॉडुलस के इज इक्वल्स टू ई डिवाइडेड बाय थ्री इंटू वन माइनस टू टाइम्स म्यू। सो वन इक्वेशन, टू इक्वेशन, थ्री इक्वेशन आ जाएंगे हमको रिलेशनशिप बिटवीन मॉडुलस ऑफ यंग्स मॉडुलस इन टर्म्स ऑफ बल्क मॉडुलस के बीच में, कौन से आएंगे, बल्क मॉडुलस का आएगा, यंग्स मॉडुलस का आएगा, पॉइजन्स रेशियो। ओके, सो थैंक यू एंड सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।